नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। और दोस्तों, क्या हाल चाल है? आप लोग बताइए, क्या कर रहे हैं आप लोग? और सब बताइए, क्या हो रहा है? हम भी आकर के अभी खा करके बैठे हुए हैं। दोपहर का 1:14 हो रहा है। और बताइए, आप लोग कैसे हैं? आप लोग अच्छे हैं ना? मैं आशा करता हूँ, विश्वास करता हूँ कि अच्छे होंगे। लक्ष्मी माँ और छठी मैया की आशीर्वाद से सब लोग ठीक होंगे। दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामना आप सभी दोस्तों को, और छठ पूजा की हार्दिक शुभकामना। छठी मैया आपको बनाए रखे आप लोगों को। अभी हमारे गांव में कुछ दिन पहले बारिश इतना ज़्यादा हुई कि जितना छठ मैया का मूर्ति था वो सब डूब गया हुआ है। अभी जो रास्ते पे छठ मैया है वहीं पे सब लोग छठ पूजा करेंगे। अभी पानी नहीं कम हुआ है। आप लोग बताइए, आप लोगों की छठ मैया कैसी है? ठीक है ना? थोड़ा सपोर्ट कीजिए, हमें भी सपोर्ट करने से आप लोगों को कुछ जाएगा नहीं। ऐसे में तो 2 GB 1.5 GB ऐसे भी ख़त्म आप लोग कर रहे हैं। एक वीडियो देख लेने से, लाइक कर देने से कोई आप लोग कम होने वाला नहीं है। छठी मैया के आशीर्वाद से आप लोग बने रहें, जहाँ भी रहें अच्छे से रहें, कमाए खाए खिलाए। आप लोग बताइए, क्या कर रहे हैं? अभी हम लोग भी छठ दीपावली यहाँ पे मनाएंगे। छठ पूजा तो नहीं है, हम लोग दुबई में रहते हैं। हम लोग दीपावली मनाएंगे, खूब अच्छे से सजाएंगे, सजा उजा करके पूजा पाठ करेंगे, लाइट फाइट लगाएंगे। हम लोग यहीं पे सब कुछ हम लोग करते हैं। क्या करें, नसीब में नहीं है घर जाना। आप लोग जानते ही है कि कोई भी आदमी दुबई में आता है तो छोटा मोटा कंपनी में आता है तो कम से कम वो कंपनी 2 साल के इधर छोड़ता नहीं है। इसीलिए हम लोग एक समझो तो बंधक एक कैदी जैसा है। हम लोग 2 साल के लिए आ गए हुए हैं। आप लोग जो भी इंडिया में रहते होंगे, जा कर के छठ दीपावली खुशी से मनाइए।